Dude, that's gonna be bad. क्या आप जानते हैं कि फ्रिज में सब्जियों को कैसे ताज़ा रखा जाता है? यह बैग सब कुछ बदल देगा। आज हम फ्रिज वेज बैग देखेंगे। यह बैग आपकी सब्जियों को लंबे समय तक फ्रिज में ताज़ा रखता है। इसकी खासियत इसकी एयर टाइट सीलिंग और सांस लेने योग्य मटेरियल है। बस सब्जियों को धोकर इसमें डालें और फ्रिज में रख दें। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि आपको ऐसे और रिव्यू मिलते रहें।